सो हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल एंड यू वाचिंग द 5 लाख किड। आई होप आप लोग ब्लॉग्स एंजॉय कर रहे होंगे। सो आज अपने पास है इंटरसेप्टर 650। तो आज इसका टॉप एंड चेक करने वाला हूँ। तो लेट्स सी पर गियर कितना जाती है, क्योंकि बहुत जन मेरे को जीटी बोल रहे थे, जीटी मेरे को मिली नहीं, तो इंटरसेप्टर ही जब मिल रही है तो क्यों ना बनाओ वीडियो, क्या बोलते हो? तो चलो ज़्यादा बात नहीं करते, वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक चीज़ मैंने देखा, इसका फ्यूल गेज का भी इसमें भी प्रॉब्लम है। फर्स्ट गियर से स्टार्ट करते हैं, कितना जाती है। अरे यार, तो फर्स्ट गियर ऑलमोस्ट 70, सेकेंड गियर 100, थर्ड गियर 125 समथिंग, फोर्थ गियर दिया हुआ है। भाई गाड़ी में वॉबलिंग इशू है, ठीक है। फोर्थ गियर दिया है, गाड़ी वॉबल करना शुरू 100 के ऊपर जाके ही। फोर्थ गियर दिया हुआ है, देखते हैं 145। गाड़ी बहुत वॉबल कर रही है, ठीक है, गाड़ी बहुत वॉबल कर रही है भाई साहब। फोर्थ गियर में ये हाल है, फिफ्थ गियर मारूंगा तो क्या होगा नहीं पता। ऊपर से आजकल बारिश हुई है ना, इसे थोड़ा सा ट्रैक्शन बोल सकते हो कमी मिल रहा है। थोड़ा सा स्ट्रेच मेरे को अच्छा मिला, क्योंकि ये तो भाई मेरे को कॉर्नर्स पे तो ये स्टेबिलिटी मेरे को नहीं देगी फॉर श्योर। ये नॉर्मल अगर इतना वॉबल कर रही है नॉर्मल स्ट्रेट रोड में, तो ये कॉर्नर्स में तो मेरा क्रैश होगा ही होगा। तो वो रिस्क मैं नहीं ले पा रहा अभी। मेरे को फिफ्थ गियर में चेक करूँगा। फोर्थ गियर अभी लगाया हुआ है। नहीं भाई, मन बोल रहा है ओम बेटा मत भगा। देखता हूँ ये यहाँ बैरकपुर का ये जो सामने रोड है स्ट्रेच लंबा सा, उसमें अगर उठे तो उठे भाई, वरना मैं और नहीं भगा पा रहा भाई। कॉन्फिडेंस लैग हो रहा है, ऊपर से गीली रोड है भाई, डर तो लग रहा है अब। क्योंकि देखो वीडियो बनाने के चक्कर में लाइफ रिस्क ले तो फ़ायदा नहीं है ना मेरा। जहाँ मुझे पता है हाँ भाई भगा सकता हूँ वहाँ भगाऊंगा, चलो ठीक है। फिफ्थ गियर दिया हुआ है। फिफ्थ गियर 150 जा रही है भाई। सिक्स गियर मारने का और क्षमता है नहीं भाई, मैं बता दे रहा हूँ। इसका टॉप एंड कितना है, 180 जाती है, ठीक है। मैं और नहीं भगा रहा भाई, ऊपर से बारिश हो रही है और मेरा कॉन्फिडेंस बहुत लैग हो रहा है भाई, सच बता रहा हूँ। तो भाई आज का व्लॉग यहीं एंड करने वाला हूँ भाई मैं, और मेरे को बारिश में अच्छा नहीं लग रहा। तो एक चीज़ मैं बोल सकता हूँ, बहुत अनस्टेबल गाड़ी है भाई, बहुत अनस्टेबल गाड़ी है आफ्टर 100। तो अगर लेना है तो बहुत सोच समझ के लेना। और जिसका हाइट 5.5 और 5.6 है वो लोग ले रहे हो तो ठीक है, उससे ऊपर जिसका है हाइट मत लो। बहुत मतलब सिटी के लिए इम्प्रैक्टिकल गाड़ी है ये, ना माइलेज है और ना ये हाईवे में स्टेबिलिटी दे रही है भाई। तो आई डोंट थिंक सो कि कोई मतलब है इस गाड़ी का। शौक में ख़रीदा है बात अलग है, बट मेरे हिसाब से भाई जब 120 में स्टेबिलिटी नहीं दे या 100 के ऊपर स्टेबिलिटी कोई गाड़ी ना दे तो भाई फ़ायदा नहीं है भाई, क्योंकि मुझे डर लग जा रहा है, इसलिए वो रिक्शा ले नहीं सकता भाई। तो गाइज़ आज का व्लॉग यहीं एंड कर रहा हूँ, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए राइड सेफ एंड राइड हार्ड गाइज़। तो चलिए रखता हूँ मैं, बाय बाय।